हाँ ऐसा होना मुमकिन है। मेरा बेचने और ऑनलाइन ग्रोसरी का ऑप्शन होने की बजाय मेरे पास और भी ज्यादा वैरायटी की होगी। हमने तुम्हारे लेवल्स की जांच की है, तुम्हारा अगला कैंडिडेट लेवल 40 पर अनलॉक होगा, समझे? जल्दी से लेवल 40 पर पहुंचो। समझ लो जिंदगी का बहुत सवाल है। फिर अगले इनके लिए लेना। समझ गया? नहीं फिलहाल जो मेरा लेवल है मैं उससे काफी खुश हूं, तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगा। अगर तुम फिर से डरने लगे तो ये आसान हो जाएगा। जाओ चले जाओ। बिल्कुल भी जाओ, हर चीज के लिए पैसा मत दो। अगली बार दवाई की दुकान चुनना, वहाँ बहुत सारे सस्ते कॉस्मेटिक्स होते हैं, साथ ही वहाँ ब्यूटी प्रोडक्ट्स का एक बहुत बड़ा कलेक्शन होता है। गॉडेस की शादी आपने पूरी छानबीन की है। तो कहीं बस नहीं फोन लेके मैं फ्रेंच घूमने गए, मैं तो पैसे उठाऊं। गॉडेस साल का आप भी इन सब के लिए ऑनलाइन ग्रोसरी पर रिसर्च की है। अच्छा तो आप सब ध्यान से मेरी बात सुनिए। जबरदस्ती अपना लेवल करवाने का मेरा कोई प्लान नहीं है। अरे आप समझते हैं लेवल करने के लिए रहेंगे तो मैं वापस देना बंद कर दूंगा और सारी ब्लेसिंग लौटा दूंगा। ऐसा मत करना, तुम ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते। तुम्हारा दिल मत करना चाहिए। बहुत सही, हमने सिर्फ प्रिपरेशन नहीं होना चाहिए। हमें उस इंसान की भावनाओं को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। मुझे खुद पर ध्यान देना होगा। ये सब तो ठीक है, मेरी जो ऑफिस मिस हुई है उनके लिए माफी मांगना बनता है और नए चैलेंज भी अनलॉक होने की जश्न में मैं ऑफिस के पैसों के लिए तो बढ़ाना चाहती हूँ। ये तो बहुत ही अच्छा है। कभी-कभी तुम कमाल की बात कह देती हो। वैसे भी मुझे लगता है कि तुम्हें डेंजर से बहुत सारे पैसे मिले हैं। मैं 5 मिनट नहीं कहूंगा, दोनों कैसा रहेगा? तुम अच्छा है। अच्छा है। हाँ मैं समझ गया। आज से मैं लेवल बढ़ाकर 6 सुपर पॉइंट्स करता हूं। और इसके बदले में आप मुझे लेवल के लिए मजबूर नहीं करेंगे। समझे? ठीक है तो एक एक बताइए आपको क्या चाहिए? मुझे क्या चाहिए? तुम एक सॉरी समझ। ये तो नहीं हो पाएगा।